टू आवर यूट्यूब चैनल अहमद रजा। दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वो है डॉग्स कम्युनिटी। अगर ये आपने ज्वाइन अभी तक नहीं किया हुआ एयर ड्रॉप तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाकर इसे ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आप हमारे डिस्क्रिप्शन से ले सकते हैं। सबसे पहले अगर मैं आपको इसके बैकग्राउंड के बारे में बताऊं तो ये एक टेलीग्राम के जो ऑनर है दोरो, ये उसका एक कंसेप्ट है, ये उसका एक एयर ड्रॉप है। 2.4 मिलियन फॉलोअर्स की इसकी एक्स की कम्युनिटी है। अगर हम फर्दर इसकी बात करें तो ये एक 10 अगस्त की बाइनांस की ट्वीट है जिसे डॉग्स कम्युनिटी ने रिपोस्ट किया है। इससे हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि डॉग्स जो है वो अपना लिस्ट हो सकता है बाइनांस के ऊपर। अगर मैं आपको इसके टेलीग्राम चैनल पर लेके चलूँ, क्योंकि आज हमने बात करनी है जस्ट इसकी लिस्टिंग डेट की, क्योंकि लिस्टिंग डेट इसकी ऑलमोस्ट कंफर्म हो चुकी है और इसका एयर ड्रॉप भी तकरीबन 2 से 3 दिन तक एंड होने वाला है। अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन करने से 2 से 3 दिन बाकी इसके रहते हैं और ये आपको एक अच्छा खासा, नहीं तो $50 $100 के करीब आपको एयर ड्रॉप देकर जा सकता है अगर आपने एक अच्छा शुरू से माइनिंग की है तो इसकी। अब हम टेलीग्राम चैनल पर चलें तो ये देखें, ये अभी इसकी तकरीबन 5 से 6 बजे आधे घंटे पहले की इसकी टेलीग्राम के ऊपर इसकी पोस्ट है। हे डॉग्स कम्युनिटी, हेयर आर सम अपडेट्स फॉर यू। की डेट्स, अभी आपने की डेट्स आपने देखनी है। लास्ट डे टू अर्न मोर डॉग्स इन 14 अगस्त, बेटर हरी। मतलब कि 14 अगस्त इसकी लास्ट डेट होगी। इससे पहले हम जितना भी माइन कर सकते हैं इसकी वो हम माइनिंग कर लें। आपने डेली चेक इन के साथ इसकी माइनिंग करनी है और आपने लिस्टिंग डेट एंड ऑल द डिटेल्स विल बी अनाउंस्ड ऑन दी 14 अगस्त एज वेल। मतलब कि ये 14 अगस्त को इसकी माइनिंग खत्म हो रही है लेकिन लिस्टिंग इसकी 14 को नहीं हो रही, क्योंकि 24 अगस्त को डॉग्स डे होता है। तो मेरे ख्याल से 14 अगस्त को टेलीग्राम डे होता है और 24 अगस्त को डॉग्स डे होता है। टेलीग्राम डे के दिन के ऊपर इन्होंने माइनिंग अपनी बंद कर देनी है जैसा कि इन्होंने लिखा हुआ है, और लिस्टिंग डेट इसकी मोस्ट प्रोबेबली 24 तक या 20 से 24 तक हो जानी चाहिए। इंपॉर्टेंट रिमाइंडर आप देख लें, देयर इज नो सर्कुलेशन ऑफ द टोकन एट द मोमेंट। एनीवन ट्राइंग टू सेल योर टोकन बिफोर द ऑफिशियली अनाउंस्ड टीजीई इज स्कैमिंग यू। इसका मतलब ये आपको कह रहा है कि अभी तक हमारी कोई भी सर्कुलेशन सप्लाई, कोई भी टोकन मार्केट में नहीं आए। अगर कोई आपको ये सेल कर रहा है तो वो आपके साथ फ्रॉड कर रहा है, उसके आपने झांसे में बिल्कुल भी नहीं आना, वरना आप अपनी मनी लॉस कर देंगे। हाउ एवर यू कैन पार्टिसिपेट इन द प्री मार्केट ऑन OKX। अगर आपके पास ऑलरेडी पॉइंट्स हैं पड़े तो आप OKX प्री मार्केट के ऊपर भी जाकर इसे सेल कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर ये देखें, अगर हम इसके ट्विटर पर जाते हैं तो यहाँ पर प्री मार्केट फ्यूचर्स ट्रेडिंग OKX ने ये एक पोस्ट डाली हुई है। ये 5 अगस्त को हमारी प्री मार्केट इसकी चालू हो चुकी थी जो कि अभी तक भी चल रही है। दोबारा अगर मैं आपको दिखाऊं, इसकी डॉग्स का ओपन करके दिखाऊं तो आप ये देख सकते हैं कि यहाँ आपने अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर आना है और आपने ये मैं आपको लैपटॉप में पीसी पर खोल के दिखा रहा हूँ, आपने अपने मोबाइल पर इसे ओपन कर लेना है। उसके बाद आपने इसका वैलेट कनेक्ट कर लेना है। सबसे पहले आपने वैलेट कनेक्ट करना है। अगर हो सके तो आपने एक इसकी टोन की ट्रांजैक्शन कर लेनी है, क्योंकि अगर टोन की ट्रांजैक्शन अगर आप करेंगे तो आप साइबर डिटेक्शन से बच जाएंगे। वरना ये हो सकता है कि अगर आपने टोन की एक ट्रांजैक्शन नहीं की जिसमें $1 या $0.7 के समथिंग लगता है, अगर तो आपने वो नहीं की तो हो सकता है कि आपको एयर ड्रॉप ना मिले। इस वजह से आपने टोन की कहीं से भी कर लेना है और आपने इसे एक ट्रांजैक्शन कर लेनी है ताकि आप एलिजिबल हो सकें। ये देखें, सबसे पहले यहाँ पे आ रहा है कनेक्टिंग, आपका आ रहा होगा कनेक्ट वैलेट। अगर आपने अभी तक कनेक्ट नहीं किया तो आपने अपना वैलेट कनेक्ट कर लेना है यहाँ से, और नीचे आके ये देखें यहाँ पे मेरी मेक अ टोन ट्रांजैक्शन, इसके आपको 3000 पॉइंट्स भी डॉग्स के मिल जाएंगे। ये मेरा टिक हुआ ठहरा है, मैं ऑलरेडी इसे टिक करके किया हुआ है। आप इसे भी टिक कर कर ज्वाइन कर सकते हैं। और शेयर योर स्टोरी, ये सारे इसके टास्क हैं, आप एक एक करके इसके सारे टास्क कर सकते हैं। फिलहाल मैंने आपको इसकी जो न्यूज़ देनी थी वो मैंने आपको इसकी दे दी कि ये आपने कब लिस्ट होना है। तकरीबन 20 से 24 तक ये लिस्ट हो सकता है। आप ये इसकी लास्ट डेट एक बार फिर आप समझ लें कि लास्ट डेट अर्न कब है, 14 अगस्त को। लिस्टिंग डेट और ऑल द डिटेल्स कब आएंगी, 14 अगस्त को आएंगी। ठीक है, ये है हमारी आज की वीडियो। अगर आपको पसंद आई है तो काइंडली लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। शुक्रिया।